Hello everyone, this is Sagar Thakkar as you all know, and today we are here for the percentages previous year question of CAT 2017 and वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ऑफ कैट 2017 2018 ऑफ टॉपिक परसेंटेजेस एंड यू मस्ट हैव अ लुक कि कितने इजी क्वेश्चंस हैं, राइट है ना। लिटरली कितने इजी क्वेश्चंस हैं आप लोग ठीक है। So this is the video that we have taken yesterday, LRDI strategy and tricks. Like if you want to know how to get the 99 percentile in the LRDI section, what should be the strategy, what topics you must be cover, है ना। Yes, what topic you must cover, ठीक है। So you watch this video and दूसरा वीडियो हमने लिया है quants की strategy का वीडियो भी लिया है, the strategy of quants that you have weak in the quants, then you can go and watch this session so that you can go understand have about quants section. Fine, so let us come to the first question and let us have a look कि कितना easy question, right है ना, कितना easy question है। See, Arun's present age in years is 40% than Barun's, ठीक है। तो Arun and Barun, ठीक है। तो अगर मैं बात कर रहा हूँ प्रेजेंट एज की, ठीक है, वी आर टॉकिंग अबाउट द प्रेजेंट एज। Arun's present age is 40% than the Barun. तो 40% मैंने मान लिया कि फॉर एग्जाम्पल दिस इज 5x। अब 5x क्यों लिया मैंने, बिकॉज 5x का 40% निकालना ईजी हो जाएगा, राइट है ना। मैंने 5x क्यों लिया, 5x का 40% निकालना ईजी हो जाएगा। तो 5 हो जाए 20, दैट मीन्स कि 2x है ना। अगर वरुण की एज 5x है तो अरुण की एज 2x है। इन अनदर फ्यू ईयर्स मतलब क्या, लेट अस से y ईयर्स है ना। आफ्टर वाई ईयर्स इसकी एज कितनी हो जाएगी 2x प्लस वाई, इसकी एज भी कितनी हो जाएगी 5x प्लस वाई, है कि नहीं। आफ्टर फ्यू ईयर्स, आफ्टर से लेटर से वाई ईयर्स, अरुण's एज विल बी हाफ ऑफ वरुण's एज। तो अरुण's एज इज हाफ ऑफ वरुण's एज। मुझे ये बोला है कि 2x प्लस वाई is equal to 1 by 2 5x plus y. If we get this 2 that side, it is 4x plus 2y is equal to 5x plus y. So from here what can we say, that 3x equals to y and 3x equals to y. Can we say it with this, x is to y is in ratio na 3 is to 1. By what percent will Barun's age increase during the given period? See, Barun की एज थी कितनी 5x, अब हो कितनी जाएगी, y की वैल्यू कितनी है 3x, तो दैट मीन्स कि 8x है ना, 4 है ना, एंड दिस सॉरी सॉरी दिस 4x राइट। ओके, कैलकुलेशन ठीक है। सो 4x एंड कितना हो जाएगी x हो जाएगी, राइट ना, 4 एंड यस x इक्वल। If I put the value of y equals to x here, if I put the y value x here, then 5 plus n कितना हो जाएगा 6x, right? 5 plus 1 कितना हो जाएगा 6x. Can we apply the formula of final minus initial? Can we apply the formula of final minus initial? If we look at the value, that is 6x minus 5x divided by 5x into, you can see that the raise is 20% from, you can see that the raise is 20% from here. Are we clear with this? बोलो हाँ है ना। कितना सिंपल क्वेश्चन बताओ आप देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है कि नहीं। सिंपल बेसिक फंडामेंटल्स का क्वेश्चन है। कितना आंसर इनपुट करना है आपको, 20 आंसर इनपुट करना है, राइट। हाउ मच इज द परसेंटेज, 20 आंसर, टीटा क्वेश्चन, कैट 2017 का क्वेश्चन है, राइट। कैट 2017 का क्वेश्चन है। जस्ट हैव अ लुक कि कितना सिंपल ये क्वेश्चन बन रहा है। कैन वी गो फॉर वन मोर क्वेश्चन, कैन वी गो फॉर वन मोर क्वेश्चन, यस। Ravi invests 50% of his monthly savings in the fixed deposit, है ना। तो 50% उसने लगा दिया एफडी के अंदर, 30% ऑफ द रेस्ट, तो सी इफ 50% ही हैज इन्वेस्टेड, तो रेस्ट रिमेनिंग इज 50%। किसी भी चीज का टोटल कितना होता है 100%। अब इस 50% का, इस 50% का 30%, दैट मीन्स हाउ मच, 5 इज 15, 5 is a 15, he invested in stocks, so this 15% went into the stocks. That means how much is the remaining 35%, 35% went into the savings bank account, right, and now went into the savings bank account, ठीक है। If total amount deposited in the bank, FD and savings account is this, see how much is the total percentage of FD, FD and bank is how much, 85, 50 and 30, 5, that is 85. So 85% equals to 59500,
देन रवीज टोटल सेविंग्स किसी भी कितनी है, टोटल सेविंग्स कितनी है 100% एक्स, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से आंसर आ जाएगा, बोलो है ना। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से आंसर आ जाएगा 59,500 डिवाइड बाई 85। चेक करो, आफ्टर ऑल द कैलकुलेशन यू विल बी गेटिंग 70,000 इज द आंसर, राइट। हाय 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 गाइस, हाउ आर यू डूइंग? ठीक है, हेलो एवरीवन, वेलकम। ठीक है, तो कितना आंसर आएगा 70,000। कितना सिंपल क्वेश्चन बताओ। हम्म, कितना सिंपल क्वेश्चन है, आप क्लियर विद दिस। देखो कितने सिंपल क्वेश्चंस आते हैं राइट कैट में, ऐसा नहीं कि 2017 में आए हैं अब नहीं आते इतने सिंपल क्वेश्चंस, अभी भी आते हैं, राइट। ओके, एंड अब तक अगर आपने अन अकेडमी का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है देन दिस इज द लास्ट चांस, राइट। जितना लेट करोगे कैट में आपकी मुश्किलें उतनी बढ़ेंगी। एंड अभी आपके बेसिक्स वाले कोर्सेज चालू हो रहे हैं, फाइन। सून आपके बेसिक्स वाले कोर्स स्टार्ट होना खत्म हो जाएंगे। जैसे अभी मेरा एक नंबर जैसे अभी मेरा एक अलजेब्रा का कोर्स स्टार्ट, सॉरी अर्थमेटिक का कोर्स स्टार्ट हुआ है, राइट। दिस इज द बेसिक कोर्स, दिस इज द लास्ट बेसिक कोर्स ऑफ अर्थमेटिक दैट वी आर डूइंग। इसके बाद अर्थमेटिक का कोई बेसिक कोर्स नहीं आएगा, ठीक है। एंड LRDI का भी अभी बेसिक कोर्स स्टार्ट हुआ है, दैट इज 10 to 11 PM, दैट इज द लास्ट कोर्स ऑफ बेसिक कोर्स अगेन, है ना। मैंने बोला है अपनी स्ट्रैटेजी में कि मेरे कौन से कोर्सेज आएंगे। तो इफ यू आर गोइंग फॉर सब्सक्रिप्शन राइट नाउ, यू विल बी गेटिंग दीज एक्सटेंशंस एंड एडिशनली 20% फ्री, है ना। एंड एडिशनली 20% डिस्काउंट आपको मिल रहा है, क्या यूज़ करके, व्हाट इज द कोड, सागर 60 इज द कोड, राइट। एंड इसके अलावा मैंने बोला ही है कि आपको कॉइन्स से 10% और मिल सकता है, एंड मेरी बुक्स भी आपको फ्री में मैं प्रोवाइड कर सकता हूँ, राइट। एंड मेरी बुक्स भी मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कर सकता हूँ इफ़ यू गो फॉर द सब्सक्रिप्शन इन दिस ऑफर एंड यूजिंग माई कोड, सो नो। Fine, so let us come to the one more simple question, fantastic question. Let's have a look. 2017 question once again. The number of girls appearing for the admission test is twice that number of boys. The number of girls is twice that number of boys. If 30% of girls and 45% of boys get admission, है ना। सी, ओके, अगर मैं बोलता हूँ सी, इफ आई अज्यूम दैट आई हैव 100 boys, then I have how many girls? I have how many girls? 200 girls. I have how many girls? 200 girls. ठीक है, अब मैंने माना कि भाई इसमें से एडमिशन कितनों को मिला, राइट। मैंने माना कि इसके एडमिशन कितनों को मिला एंड नो एडमिशन कितनों को मिला, राइट। उसने क्या बोला, 30% ऑफ द गर्ल्स गेट्स एडमिशन, तो 200 का 30% इज 60 गर्ल्स गॉट एडमिशन, राइट। एंड 45% ऑफ बॉयज गेट एडमिशन, है ना। 45% दैट मीन्स कि 45, so that means कि 140 girls did not get the admission and 55 boys didn't get the admission. The percentage of candidates who didn't get the admission, total candidates we have 300, जिनको एडमिशन नहीं मिला वो कितने हैं 190, जिनको एडमिशन नहीं मिला वो कितने 195। तो परसेंटेज ऑफ कैंडिडेट्स हु डिडंट गेट द एडमिशन, राइट। गया गया, काटो कितना आ रहा है चेक करो, 195 बाय इट इज 65%, वेरी सिंपल। बताओ इससे डिफिकल्ट क्वेश्चन तो मतलब ये क्वेश्चन तो हमने बेसिक में करे हुए, क्लास में नहीं करे हुए, बताओ, है ना। ये क्वेश्चन तो हमने क्लास में बेसिक्स में करे हुए हैं, कि इससे तो कहीं डिफिकल्ट उन्होंने क्वेश्चंस करे हुए हैं। अब सब बोलते हैं, अगेन आई एम सेइंग कि सी, कैट इज नॉट अबाउट द एडवांस, कैट इज अबाउट हाउ थरो यू आर थ्रू योर बेसिक्स, टू रिमेंबर दिस। मेरी बात को याद रखना, अच्छे से हो जाएगा कैट, कोई दिक्कत नहीं आए कभी भी, ठीक है। यस, वन मोर क्वेश्चन, कैट 2018 का क्वेश्चन है, देखना। आउट ऑफ द शर्ट्स प्रोड्यूस इन द फैक्ट्री 15% आर डिफेक्टिव। तो 100% शर्ट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, में से 15% आर डिफेक्टिव, रिमेनिंग इज हाउ मच 85%, रिमेनिंग इज हाउ मच 80, वाइल 20% ऑफ द रेस्ट। तो इसका 20%, तो 85 का 20% कितना होगा, सो नो, 8 to the 16 and 5 17%, है ना। 8 to the 16, 85 का 20% निकालना, राइट। ऐसे क्वेश्चन हमने क्लास में क्यों है, वेर सोल्ड इन द डोमेस्टिक मार्केट, तो सोल्ड इन द डोमेस्टिक मार्केट, सो रिमेनिंग इज हाउ मच 85 minus 17, that is 68%, right। if the remaining मतलब what, this went for the exports, so that means 68% को मैं एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, और वो कितना है 8840, the number of shirts produced in the factory, number of shirts produced in the factory are how much 100%, 100% कितना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से आंसर आ जाएगा, है ना। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से आंसर आ जाएगा 100 into 8840 डिवाइड बाय 8, say if you cut, this is going to be cut by 13, yes or no।
सॉरी 130, राइट है ना, जीरो भी है। हाउ मच इट इज 13,000 इज आंसर। 13,000 इज आंसर। कितना सिंपल क्वेश्चन, बताओ कितने बेसिक क्वेश्चन कैट में आ चुके हैं, राइट है ना, ऐसे कितने बेसिक क्वेश्चन कैट में आ चुके हैं। ऐसा नहीं है कि मैंने जानबूझ के इजी क्वेश्चन उठाए, आप जाके पेपर खोल के देख लो, 2018 का पेपर खोल के देख लो, 27 का पेपर खोल के देख लो, जितने परसेंटेज के क्वेश्चन थे सब डाल दिए। अब है यही लेवल तो क्या करेगा कोई, बताओ, है ना, आते इसी लेवल के तो व्हाट कैन वी डू, नथिंग कैन बी डन, राइट, नथिंग कैन बी डन। अच्छी बात है भाई, इजी लेवल के क्वेश्चन आते हैं कैट के अंदर, राइट, अच्छी बात है, इजी लेवल के क्वेश्चन आते हैं ना। एंड मैंने बोला है कि अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो मेरी बुक्स तो आपको फ्री में मिलेंगी, अदरवाइज यू कैन परचेज दीज बुक्स, each book is worth only 400 rupees, right, each book is worth only 400 rupees, and these all books combiningly has more than 9,000 questions. Geometry mensuration has approximately 1100 plus questions, okay, and these questions are each level wise, right है ना, level wise, first keep topic level, then basic level, then level 2, that is a concept builder level, and then advanced level, right ना, and then advanced level. तो DIB इसी तरीके से डिजाइंड है, 200 प्लस क्वेश्चंस, दैट मींस इट हैज अप्रॉक्सीमेटली मोर देन 500 सेट्स, है ना। LR हैज आल्सो मोर देन 500 सेट्स, अर्थमेटिक हैज 1300 प्लस क्वेश्चंस, ठीक है। तो ये सारी बुक्स के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ ऑलरेडी, यू कैन गो एंड परचेस एंड स्टार्ट द प्रैक्टिस फ्रॉम ASAP. Do remember, classes will only play 30% of role in cracking CAT, 70% will play this self practice, है ना। बट अगर आपका सेल्फ प्रैक्टिस नहीं है, क्लासेस इज जीरो, है ना, सेल्फ प्रैक्टिस नहीं है, क्लासेस इज जीरो, डू बिलीव मी, यस और नो, फाइन। चलिए, तो लेट अस कम टू वन मोर क्वेश्चन। क्या बोला है, इन अ विलेज द प्रोडक्शन ऑफ फूड ग्रेन्स इंक्रीज्ड बाय 40%, तो लेट अस से ना, लेट अस से फूड ग्रेन्स, फूड ग्रेन्स मैंने एज्यूम किया 100 था, 100 से लेके वो कितना हो गया 140, इंक्रीज बाय 40%, ठीक है। And the per capita production of food grains increased by 27% during the certain period, है ना। एंड पर कैपिटा भी मैंने अज्यूम किया कि 100 था, ठीक है, यू कैन अज्यूम एनीथिंग, 100, 200, 500, एनीथिंग इज फाइन। कितना इंक्रीज हुआ है पर कैपिटा गॉट इंक्रीज बाय 120। पर कैपिटा मतलब क्या कि एक इंसान कितना फूड खा रहा है, राइट। अगर मेरे पास 5 चॉकलेट हैं एंड आई हैव 5 पीपल्स, आई नीड टू डिस्ट्रीब्यूट दम इक्वली, तो पर कैपिटा मतलब पर पर्सन कितनी चॉकलेट्स खाई गई, एक चॉकलेट, राइट, 5 चॉकलेट्स 5 पीपल, तो सी per capita is 100, food is 100, so that means can I say that the population was 100 upon 100. Now the population has increased to how much, 140 upon 127. So 140 upon 127 is how much, approximately 1.1 something, and approximately 1.1 something. So can I say that the population has increased, can I say that from here to here population has increased 10%, tell me ना, द पॉपुलेशन ऑफ, है ना, पॉपुलेशन इंक्रीज्ड हाउ मच, 10%। कितना सिंपल क्वेश्चन बताओ, हाउ डू यू फाइंड द पर कैपिटा, हाउ डू यू फाइंड द पर कैपिटा, वैल्यू या प्रोडक्ट डिवाइड बाय पॉपुलेशन, एंड सिमिलरली हाउ डू यू फाइंड द पॉपुलेशन, वैल्यू या प्रोडक्ट डिवाइड बाय पर कैपिटा, राइट। अभी मैंने समझाया, है ना, अभी मैंने समझाया, आगे क्लियर विद दिस। तो 1 से लेके 1.1 कितना इंक्रीज है, 10% अप्रॉक्सीमेटली, राइट है ना, 10% अप्रॉक्सीमेटली, आगे क्लियर विद दिस, बोलो यस और नो, यस और नो। वन मोर क्वेश्चन ऑफ 2018, देखो कितने इजी क्वेश्चन आते हैं, राइट, इतने इजी क्वेश्चंस के 1 मिनट के अंदर अंदर क्वेश्चन हो जाएगा आपका, राइट, 1 मिनट के अंदर अंदर क्वेश्चन हो जाएगा आपका, ठीक है। अभी तक अगर आपने गेट का सब्सक्रिप्शन परचेज नहीं किया है, राइट, तो दीज आर दी ऑफर्स दैट यू आर गिविंग ऑन प्लस एंड आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन राइट नाउ, है ना, वी आर गिविंग दी ऑफर्स ऑन प्लस एंड आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन राइट नाउ, सागर60 इज द कोड। इफ यू परचेज आइकॉनिक यू विल गेट द फिजिकल नोट्स, अन अकेडमी के नोट्स भी फ्री में मिलेंगे, मेरे नोट्स भी फ्री में मिलेंगे। GDPI का जो सब्सक्रिप्शन आइकॉनिक में आफ्टर कैट जो होता है 10,000, राइट, बिकॉज अगर कैट में परसेंटाइल आ गया बट अभी भी आपने GDPI किसी कॉलेज का क्रैक नहीं कर पाए, तो वो परसेंटाइल को मैटर नहीं करेगा, राइट है ना। तो सागर60 इज द कोड, अगर आप आइकॉनिक लेते हैं तो आपको फिर GDPI का सब्सक्रिप्शन अलग से लेने का नीड नहीं पड़ेगा, प्लस में नीड पड़ेगा, बट स्टिल यू कैन गो फॉर द प्लस ऑल्सो, दिस इज द बेस्ट, राइट। ओके, एंड वन मोर क्वेश्चन, in an examination the marks in an examination the maximum possible score is n, na, so maximum possible score is n, while the passing marks is 45% of n, so passing marks is 45% of n, right, so no, passing marks is 45% of it,
अ कैंडिडेट ऑब्टेन्स 36 मार्क्स, है ना, कोई एक कैंडिडेट जिसको 36 मार्क्स आए हैं बट फॉल्स शॉर्ट ऑफ पास मार्क्स बाय 68%। तो सी, उसको जितने पास मार्क्स थे उससे 68% कम आए हैं। तो कैन आई से दैट कि दिस, है ना, पास मार्क्स मान लो कि 100%, तो दैट मीन्स कि हो, अगर 100 में से मैं 68 निकाल दूँ कितना बच गया, 32। तो दैट मीन्स कैन आई से दैट कि स्टूडेंट ऑब्टेन 32% ऑफ द पासिंग मार्क्स ना। 68% कम है, मतलब कितने मार्क्स मिले, 32% उसको मार्क्स मिले हैं। तो कैन आई से दैट कि सी 36 equal to 32% of passing marks. What are the passing marks? What are the passing marks? 45% of the total, right? 45% of the total. Tell me. So can I find the value of n from here? Can I find the value of n from here? Just calculate. 9 4s are 9 5s are 20s are, right? Now 4 और भी कर सकते हैं, 4, this gone, and am I getting n equal to 350? Tell me, am I getting n equal to 350? Tell me, है ना, आ रही है क्या n की वैल्यू, इतनी चेक करो, आ रही है क्या इनकी वैल्यू, इतनी चेक करो। यस, 250, राइट, 250 हमारी कैलकुलेशन में, सॉरी 250, राइट, एंड वी आर गेटिंग एस 250 नॉट 350। क्लैरिटी माइंड में, है ना, एन की वैल्यू कितनी आ रही है, 250। मुझे क्या बोला है, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट। तो सी 250, अब 250 कहाँ लाई करेगा, अब 250 कौन सी रेंज में लाई करेगा, सी ऑप्शन देख के लोग डर जाएंगे, बट है ना, मुझे तो पता है एन की वैल्यू कितनी है, 250। 250 कहाँ आएगा, इसके बीच में 243 एंड 252 के बीच में आएगा, दैट इज द आंसर ना, दैट इज द आंसर, बोलो हाँ है ना। क्लैरिटी माइंड में, क्लैरिटी माइंड में, इजीली सॉल्वेबल, राइट, है ना, इजीली सॉल्वेबल। Yes, I agree with this. I agree with this. These are the questions of CAT 2017 and 2018, right? CAT 2017 and CAT 2018. तो अपकमिंग क्लास में हम लोग देखने वाले हैं, अपकमिंग वीडियो में वी आर गोइंग टू सी द क्वेश्चंस ऑफ 2019, 2020 एंड 2021। 2022 का पेपर तब तक आया नहीं, राइट, है कि नहीं। So please go for the subscription. This is the best time that you can get the subscription, not only according to the price, नॉट ओनली अकॉर्डिंग टू द प्राइस, बट बेसिक कोर्सेज सबके अभी स्टार्ट हो रहे हैं, राइट, है ना, आगे जाके बहुत लेट हो जाएगा, बेसिक्स आपको फिर रिकॉर्डिंग से कवर करना पड़ेगा। तो एक जगह आपकी रिकॉर्डिंग चलेंगी, एक जगह आपके मॉडरेट कोर्सेज चलेंगे, तो फिर सेल्फ प्रैक्टिस को टाइम कब दोगे, राइट, यू वॉन्ट गेट द टाइम, सफिशिएंट टाइम आप नहीं दे पाओगे तो होगा नहीं। पैसे आज देने हैं, कल देने हैं, बट करियर के सामने पैसों को देखोगे तो काम चलेगा, राइट, यस और नो, आई विल क्लियर विद दिस। चलिए, सो विल सी यू विद द मोर एंड यूज माय कोड सागर 60। अगर आप यूज नहीं कर रहे हो, आपके पास सब्सक्रिप्शन है, रेफर टू योर फ्रेंड्स, तो भी आई विल गिव यू द बुक्स, राइट। टिल देन, थैंक यू सो मच एंड हैव अ गुड डे, विल सी यू विद द मोर अपकमिंग वीडियोस।